बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सकीम अरत है। अच्छा, मैं गिलगित से ताल्लुक़ रखता हूँ। तो सबसे पहले मेरा कमर में दर्द था। अच्छा, उधर इलाज कराया, दवाई खाया, फिर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। फिर डायरेक्ट इधर पिंडी में अस्पताल का नाम बताया, तो इधर आया। तो ये भाई ने मेरा इलाज किया और ऑपरेशन से बेहतर ये है कि ये चीज़ अच्छा है, मतलब पे एक्सरसाइज जो है। तो और कुछ भी बताना है? बस ये सबसे पहले दवाई खाने से बेहतर ये है कि लोग इधर आ जाए, अपना ऑपरेट ना करे, तो इधर इलाज जो है वो बेहतर है, अच्छा है।